गाइस कैसे है सब। आज मैंने दिखाएंगे मेरे KTM RC का ओरिजिनल साउंड। ये साउंड कोई साइलेंसर पाइप एग्जॉस्ट चेंज करके नहीं है, जो ओरिजिनल साउंड है वही हम दिखाएंगे। आप लोग वीडियो में रहिए, देखिए। चलिए स्टार्ट देते हैं। तो गाइस, वाओ क्या साउंड, ये देखो साउंड। अभी मैंने इसका पिकअप बढ़ा के दिखाता हूँ साउंड कैसा है।